हाय फ्रेंड्स, मैं अमित जैन IT गुजरी में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने लैपटॉप के स्पीकर्स को लाइफ टाइम कैसे चला सकते हैं। क्योंकि मेरे पास बहुत सारे कस्टमर्स आते हैं तो वो कहते हैं कि सर मेरा स्पीकर बहुत जल्दी खराब हो गया, 1 साल 2 साल में ही खराब हो गया, खर की आवाज आने लग गई, फटी फटी आवाज आने लग गई है या बहुत सारी प्रॉब्लम्स होने लगी है। तो स्पीकर में बहुत जल्दी प्रॉब्लम्स आने लग जाती है। ये किसके साथ होता है वो आज मैं इस वीडियो में क्लियर करूंगा। तो वीडियो को पूरा देखना दोस्तों, छोटा सा वीडियो है और मैं आपको बताऊंगा आप अपने लैपटॉप के स्पीकर्स को किस तरह लाइफ टाइम तक चला सकते हैं। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे। दोस्तों, मैं आ चुका हूँ लैपटॉप की स्क्रीन पे और यहाँ पे मैं टाइप करूंगा VLC मीडिया प्लेयर। ये VLC मीडिया प्लेयर पे क्लिक करेंगे और ये VLC मीडिया प्लेयर ओपन हो गया। तो कहाँ पे दिक्कत होती है दोस्तों, ये VLC मीडिया प्लेयर सबके लैपटॉप्स में मिलेगा, सबके डेस्कटॉप में मिलेगा, सब जगह मिलेगा ये। क्योंकि सब लोग VLC मीडिया प्लेयर को डालते हैं, इसमें लगभग सारे फॉर्मेट्स चल जाते हैं, इस कारण से इस मीडिया प्लेयर को डालते हैं और इसमें कोई दिक्कत नहीं आती, इस कारण से डालते हैं। दोस्तों, अभी इसके अंदर 99% तक ये इसकी वॉल्यूम हो रखी है। तो इस वॉल्यूम को लोग क्या करते हैं, पूरी फुल करके चलाते हैं, यानी कि 125% तक ये लास्ट तक जा सकती है। 125% चलाते हैं, मतलब कि जो आपका स्पीकर होता है उसकी जो क्षमता होती है उससे 25% ऊपर। और जब आप किसी चीज को 25% ऊपर यूज में लोगे, ओवर ज्यादा यूज में लोगे उसको, तो बहुत ज्यादा तेज आवाज साउंड उसकी चलाने की कोशिश करोगे, जो उसकी क्षमता है उससे ऊपर चलाने की कोशिश करोगे, तो वो कितने दिन चल पाएगा? वो कितने दिन चल पाएगा दोस्तों? तो इस कारण से यही प्रॉब्लम आती है कि लोग VLC प्लेयर चलाते हैं और उसको 125% पे ही चलाते हैं। यहाँ पे 125% कर देते हैं और यहाँ पे पूरा 100% कर देते हैं। तो फुल जितनी स्पीकर की आवाज होनी चाहिए उससे 25% ज्यादा आवाज अगर आप कर दोगे उसकी, तो वो आवाज निकालने के लिए पूरा जोर लगा देगा और पूरा जोर लगाते लगाते किसी दिन उसका जोर निकल जाता है। तो इस तरीके से स्पीकर भी फट जाते हैं और बहुत जल्द प्रॉब्लम आ जाती है। तो अगर आप अपने स्पीकर को लाइफ टाइम चलाना चाहते हैं तो बस यही ध्यान रखना है कि इसको 100% से ऊपर नहीं चलाएं और मेरी मानो तो 90% से ही ज़्यादा ऊपर ना चलाएं तो सबसे बेस्ट है। और सबसे बेस्ट तो यह है कि ये VLC मीडिया प्लेयर काम में नहीं लें तो बढ़िया है। इसकी जगह विंडोज़ का खुद का मीडिया प्लेयर आता है, विंडोज़ मीडिया प्लेयर, इस पे चलते हैं और इसको आप आराम से यूज में ले सकते हो। इसके अंदर 90-95% तक आराम से इसको साउंड को यूज में लो। वो भी इसलिए बोल रहा हूँ मैं, 100% किसी की नहीं लेनी चाहिए, 100% बहुत ज़्यादा हो जाती है। 95% तक अगर यूज में लेते हो तो आपके स्पीकर लाइफ टाइम तक चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं आने वाली, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो दोस्तों, मेरा वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना, और अगर कोई क्वेरी हो, कुछ और पूछना हो, आपको किसी और पे वीडियो बनवाना हो तो प्लीज़ कमेंट्स कीजिए, मैं उस पर बनाने की कोशिश करूँगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।